मज़ेदार दोस्तों, मज़ेदार। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज का चिकन कौरमे की कढ़ाई रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे मैं कहता हूँ बहुत आसान कर दी है। जब भी आपके घर दावत हो, कोई फंक्शन हो, तो आप दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से बनाएं। कोई स्टेप जो आपके स्पेशल गेस्ट आ जाए, आप उनके लिए भी ये बनाएं। बहुत ही मज़ेदार ये कढ़ाई बनती है और इसको बनाना बहुत आसान कर दिया है। यहाँ पर इसकी लुक देखें, ग्रेवी देखें, मसाला देखें कि आपको दिल करेगा कि हम बार बार बनाएं। ओके गाइस, लव यू ऑल माय फ्रेंड्स। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ठोक दें और मेरे चैनल को ज्वाइन करने आपको कसम है आपकी अम्मी अबू की। अल्लाह हाफ़िज़।